क्या आप अपने बड़े परिवार के लिए एक पावरफुल, ड्यूरेबल और एफिशिएंट वॉशिंग मशीन ढूंढ रहे हैं? आज हम डिटेल में बात करेंगे 8 kg फुली ऑटोमेटिक टॉप लोड वॉशिंग मशीन की। ये शानदार अप्लायंस बेहतरीन क्लीनिंग टेक्नोलॉजी, स्टाइलिश लुक और प्रीमियम डिजाइन के साथ आपके रोजमर्रा के लॉन्ड्री एक्सपीरियंस को पूरी तरह आसान बना देगा। फीचर्स की बात करने से पहले अगर आप इसको खरीदना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से खरीद सकते हैं या फर्स्ट कमेंट में दिए हुए लिंक से भी खरीद सकते हैं। यहाँ पर आपको सबसे सस्ते रेट में भी मिलेगा। प्रीमियम डिजाइन एंड 5 स्टार एफिशिएंसी। ये वॉशिंग मशीन एक बेहद प्रीमियम और स्टाइलिश स्टारी सिल्वर कलर में आती है जो आपके घर को मॉडर्न लुक देती है। 8 kg कैपेसिटी के साथ ये मीडियम से बड़ी फैमिली की जरूरतों के लिए एकदम परफेक्ट है। इसकी 5 स्टार एनर्जी रेटिंग इलेक्ट्रिसिटी और वाटर की भारी बचत सुनिश्चित करती है। शानदार क्लीनिंग के लिए इसमें पावरफुल स्टॉर्म पल्सेटर मिलता है और इसकी 10 इयर्स मोटर वारंटी आपको लंबे समय तक कंप्लीट पीस ऑफ माइंड देती है। एडवांस्ड इनबिल्ट हीटर एंड कस्टम प्रोग्राम्स। कपड़ों की 100% हाइजीनिक और डीप क्लीनिंग के लिए इसमें एडवांस्ड इनबिल्ट हीटर दिया गया है। ये 30% यूनिफॉर्म हीटिंग के साथ काम करता है और 3 दिन पुराने जिद्दी स्टेन्स को आसानी से हटाकर कपड़ों को 99.9% जर्म फ्री बनाता है। इसके डिजिटल पैनल पर 15 से ज्यादा कस्टमाइज्ड वॉश प्रोग्राम्स मौजूद हैं। आप अपनी जरूरत और फैब्रिक टाइप के अनुसार हैवी, डेलिकेट, बेबी केयर या क्विक वॉश ऑप्शंस बहुत आसानी से सिलेक्ट कर सकते हैं। टॉफिन्ड ग्लास लिड एंड ओशियनस वेव ड्रम। इस मशीन का अपर डिजाइन बेहद अट्रैक्टिव और सेफ है। इसमें एक प्रीमियम टॉफिन्ड ग्लास लिड दिया गया है जो वॉश साइकिल के दौरान अंदर की बेहतरीन विजिबिलिटी प्रदान करता है। अंदर की तरफ मजबूत स्टेनलेस स्टील ओशियनस वेव ड्रम मौजूद है जो कपड़ों के धागों को बिना नुकसान पहुंचाए शक्तिशाली क्लीनिंग देता है। इसके क्लियर डिजिटल डिस्प्ले और यूजर फ्रेंडली बटन्स की मदद से आप पूरी वॉश प्रोसेस और सेटिंग्स को आसानी से कंट्रोल कर सकते हैं। डुअल मैजिक फिल्टर एंड एक्सेप्शनल सर्विस। कपड़ों को पूरी तरह लिंट फ्री और फ्रेश रखने के लिए इसमें डुअल मैजिक फिल्टर लगा है। ये फिल्टर वॉश साइकिल के दौरान पानी से सारी गंदगी और लिंट को इफेक्टिवली कलेक्ट कर लेता है जिसे साफ करना भी बेहद आसान है। इसके अलावा है अपने कस्टमर्स को एक्सेप्शनल सपोर्ट प्रदान करता है। 800 से ज्यादा सर्विस सेंटर्स और हजारों एक्सपर्ट टेक्नीशियंस के साथ ये लॉन्ग लास्टिंग शॉक प्रूफ मशीन आपको सालों साल बेहतरीन और अनइंटरप्टेड सर्विस देती है। अगर आप इसको खरीदना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से खरीद सकते हैं या फर्स्ट कमेंट में दिए हुए लिंक से भी खरीद सकते हैं। यहाँ पर आपको सबसे सस्ते रेट में भी मिलेगा। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन करें। थैंक यू।